CPUSI 2024 का क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन दे रखा है आपको, इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन में न्यूट्रॉन पर आवेश का सही क्रम है आपको बताना है। इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन पर आवेश किस क्रम में होते हैं, यानी कि इलेक्ट्रॉन पे कौन सा होता है, प्रोटॉन पे कौन सा है, न्यूट्रॉन पे कौन सा होता है, लाइन से बताना। तो देखो जैसा कि आप जानते होंगे इलेक्ट्रॉन पर आवेश होता है कैसा, नेगेटिव चार्ज होता है। तो सबसे पहले देख लीजिए नेगेटिव चार्ज कहाँ है, ऑप्शन में दे रखा है ऑप्शन डी। यहाँ तक एक बार देखिए, पहले तो आपका यहीं तक ही आपको आंसर मिलेगा। आगे भी देख लेते हैं, प्रोटॉन पर कैसा चार्ज होता है, पॉजिटिव चार्ज होता है, और न्यूट्रॉन पर कोई चार्ज नहीं होता है, ये न्यूट्रल कंडीशन में होता है, उदासीन स्थिति में होता है। तो हमारा यहाँ पे सही आंसर होगा ऑप्शन 4।